बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर किसी मरीज़ को तेज़ बुखार के साथ खांसी हो, चेस्ट में दर्द हो, जकड़न हो, खांसी खुश्क भी हो सकती है और उसमें बलगम भी हो सकता है। इसके अलावा उसको सर्दी दे के बुखार आता हो और उसकी भूख ख़त्म हो गई हो। इसके अलावा कभी-कभार उल्टी या दिल ख़राब होना भी इसमें शामिल है। साँस लेते हुए छाती में दर्द होता है, तो ये सारी अलामात चेस्ट इन्फेक्शन की हैं। अब चेस्ट इन्फेक्शंस मुख्तलिफ़ किस्म के हो सकते हैं। ये बैक्टीरियल निमोनिया भी हो सकता है, ये वायरल निमोनिया भी हो सकता है और ये सिंपल एलर्जी की वजह से ब्रोंकाइटिस या ब्रोंकियल अस्थमा बाज़ लोगों में होता है, उसकी एक एक्सेसरबेशन भी हो सकती है। याद रखिए कि इन सब सारी चीज़ों को डिफ़रेंशिएट करके ही इसका ट्रीटमेंट मुमकिन है। तो अगर आप में किसी को ये अलामात आ रही हों तो अपने फ़िज़िशियन को ज़रूर रुजू करें। कुछ पेशेंट्स में जैसे कि बहुत हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, ज़्यादा उम्र के लोग हैं या बहुत छोटे बच्चे हैं, उनमें ये सारी अलामात बड़ी ख़तरनाक हो सकती हैं। इसके अलावा ऐसे मरीज़ जिनका रीनल फ़ेलियर है, गुर्दे फ़ेल हैं, जिगर फ़ेल है या हार्ट फ़ेलियर के पेशेंट हैं, उनमें भी ये अलामात बड़ी ख़तरनाक हो सकती है। तो ऐसे पेशेंट्स को जल्द अज़ जल्द फिर डॉक्टर से मशवरा करके दवाइयों का इस्तेमाल शुरू किया जाना चाहिए।